आज तुझे संदेह है जी महाराज कि जो मैंने सच्चाई तेरे सामने बताई कि कर्ण बलि ने आज वो कार्य करके दिखाया है कि आज तक किसी योद्धा ने नहीं दिखाया। महाराज हाँ 16-17 दिन लगभग युद्ध करण क्षेत्र के अंदर चलते चलते हो गए हैं केशव। हाँ एक से एक वीर महावीर रणधीर रण क्षेत्र के अंदर वीर गति को प्राप्त हुआ है। सच्चाई है। लेकिन आज तक किसी भी योद्धा की आपने इतने खुले शब्दों में प्रशंसा नहीं की जितनी की आज मेरे सामने खड़े मेरे दुश्मन इस करण की है। अर्जुन कहिए महाराज। ये कृष्ण भगवान सच्चाई की तरफ लड़ता है, सच्चाई के साथ रहता है। आज जो सच्चाई मैंने देखी इस कर्ण बलि ने वही कार्य करके दिखाया है कि आज तक किसी योद्धा ने ऐसा कार्य करके नहीं दिखाया। महाराज हाँ। आप सारथी मेरे हो। हाँ मेरे साथ में हो और मेरे रथ के सारथी हो। हाँ और प्रशंसा करण की कर रहे हो। अर्जुन मैंने बता दिया, मैं सच्चाई तेरे सामने बता रहा हूं और अगर सत्य तेरे सामने मैंने बता दिया, मुझे एक बात का संदेह है कि तेरी जान मुझे बचानी है, वरना तो आज कर्ण बलि तेरे। महाराज शायद आप ये नहीं जानते कि अर्जुन के जैसा धनुधारी पृथ्वी के ऊपर होना नामुमकिन है। अहंकार की बात अर्जुन, यदि दुनिया में किसी को अहंकार हो जाए तो उसका साथ भगवान भी नहीं देता। आज तो अहंकार की बात कर रहा है, मैं तुझे सच्चाई बताता हूं कि कर्ण बलि ने क्या करके दिखाया है। अपनी बात कह, तेरी बात का जवाब सुनिए महाराज। कहिए अपनी बात। कहिए बजा के। हाँ। हेलो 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 हेलो। मरूंगा। अच्छा भागने की बात दो। महाराज सामने खड़े दुश्मन की तो प्रशंसा आप कर रहे हो और फिर मुझसे ये कह रहे हो कि मैं मरूं नहीं। महाराज ऐसे कैसे युद्ध होगा? अर्जुन जी महाराज, यदि रणभूमि में योद्धा के मरने की बात करता हूं और भगने की बात करता हूं तो उसे मैं योद्धा नहीं समझता। मरने की बात मत कर, सच्चाई सुन, मैं तेरे सामने सच्चाई बताऊंगा। अपनी बात कह। मरूंगा बतला दो ये भेद खेद है ये अर्जुन को भाई। मरूंगा बतला दो ये भेद खेद है ये अर्जुन को भाई। मरूंगा बतला दो ये भेद। के बट जाने पे 30 कदम रथ फेंका था जब करण बचा कट जाने पे। करण को सबासी क्यों रथ मेरा 3 कदम हट जाने पे। करण को सबासी क्यों रथ 3 कदम हट जाने पे। और मैं तो गया मान मन में, मैं तो गया मान मन में। दिन की होगी रात अर्जुन इस रण में, अरे इस रण में जब यू ढंग से तोर तेरी क्या हालात अर्जुन बिगड़ जाएंगे। होश सुन ले राज की है बात अर्जुन बिगड़ जाएंगे। होश सुन ले राज की है बात अर्जुन। हो कदे मुख से दूं मैं काढ़ रे काढ़ रे कदे मुख से दूं मैं काढ़ हाथ फेल
कहिए अर्जुन। ऐसे कितने योद्धाओं को, अच्छा। ऐसे कितने योद्धाओं को इस अर्जुन ने धूल चटाई है। महाराज ये तो मेरे सामने एक चींटी के कण के बराबर है कर्ण। अर्जुन, हाँ महाराज। अहंकार की बात करी है तने, और सच्चाई मैं तुझे बताऊंगा, तेरी पैरों नीचे से जमीन खिसक जाएगी। अपनी बात क्या मैं तुझे मेरी बताता बात हूँ। तो सुनिए महाराज। कहिए अर्जुन, अपनी बात कहिए। कर्ण ने हो कर्ण ने नजर में मेरी, कर्ण ने नजर में मेरी, काम करया जाबर नहीं, शाबाशी की धवनी क्यों हुई, किसी को भी खबर नहीं। अच्छा। सुनूंगा सुनूंगा जरूर आवे, बिना सुने सबर अच्छा। नहीं। सुनूंगा जरूर आवे, बिना सुने सबर नहीं। और थोड़ी सी सुनाओ रे अर्जुन हो। थोड़ी सी सुनाओ रे अर्जुन, मान तो घटा गा कर्ण। अच्छा। पता नहीं खून रण में बाण को चटा नहीं, जा नहीं। कर्ण। तीन लोक तीन कदम रह पाछे न हटा जा कर्ण। तीन लोक तीन कदम पाछे न हटा जा कर्ण। हो बाण वो मारे थबर के जोश रे, हे जोश रे, बाण वो मारे थबर के जोश। होश नहीं धरण तलक कस खारी, मरूंगा बतला दो ये भेद। भगवान अर्जुन, कहिए महाराज। आज जब मैं सच्चाई तुझे बताऊं तो तीन लोग, इस कर्ण बलि ने तीन लोग पीछे हटा दिए। महाराज हाँ, मेरी एक बात और भी गौर से सुन लीजिए। कहिए। अपने कानों के पर्दों को थोड़ा हिलाइए। अच्छा। और गौर फरमाइए। और अच्छा। मेरी बात पे थोड़ा ध्यान लगाइए। ये तो केवल एक ही कर्ण है। अगर इस कुरुक्षेत्र के मैदान में यदि ऐसे ऐसे 100 कर्ण भी आ जाए तो 100 कर्णों के धड़ को भी अलग करना जानता है कुत्ती पुत्र अर्जुन। क्या बात है अर्जुन। अर्जुन, जब तक तेरा अहंकार खत्म नहीं होगा इस रणभूमि में युद्ध नहीं जीत सकता तू। महाराज इस अर्जुन ने इन योद्धाओं को नंगा करके दौड़ाया था। अच्छा। हाँ महाराज, गौ हरण के दरमियान। हाँ, गौ हरण के लेकिन दरमियान। सुन अर्जुन, मैं अब की बार तुझे सच्चाई बताऊंगा, तू अपनी बात कह। मेरी बात का सुन लीजिए। तेरे को सच्चाई से नहीं डरूं। अच्छा। तीन लोग पीछे हट गए, बात कहा हृदय में धरूं। दिया ना दिखाई कुछ भी, कैसे मैं यकीन करूं। दिया ना दिखाई कुछ भी, वो कैसे मैं यकीन करूं। हनुमान रथ की बुर्ज पर
दिखे शेषनाग रथ के पहियों पे तेरा फिर भी रथ उखाड़ दिया। तीन लोग अरे तीन लोग मेरा मुंह करा अंदर मुंह कृष्ण ने फाड़ दिया। तीन लोग मेरा मुंह के अंदर मुंह कृष्ण ने फाड़ दिया। हो देख के अच्छा हो देख के भूल गया ओ साहन रे ओ साहन रे देख के भूल गया ओ साहन बाण गिरा कहाँ पे गया बलकारी मरुआ बतला दो ये भेद। बहुत अच्छा जब सच्चाई अर्जुन ने सुनी। महाराज हाँ सच्चाई मैंने सुनी है, अर्जुन सुनी भी है और मैंने देखी भी बताया है। तेरे को कि हनुमान रथ की बुर्जी पर बल उसका भी झाड़ दिया। शेषनाग तेरे रथ के पहिए लिपटा हुआ शेषनाग जी महाराज तेरे रथ के पहियों से लिपटा हुआ शेषनाग बिल्कुल है ऐसे ही महाराज। वो भी उखाड़ दिया और तीन लोग मेरे मुंह के अंदर मुंह कृष्ण ने फाड़ दिया। रे अर्जुन महाराज। तीनों लोग आज इस कर्ण बलि ने पीछे हटा दिए हैं। सारे देवता जितने भी देवता हैं तेरे साथ दे रहे हैं, लेकिन फिर भी सबको पीछे उस कर्ण बलि ने हटा दिया। और सच्चाई तेरी समझ में नहीं आ रही। महाराज हाँ सच्चाई मेरी समझ में आ चुकी है, मैंने समझ में सच्चाई आई? को आंखों से देखा भी है और सुना भी है कानों से। अच्छा। हाँ महाराज मेरी बात आपके जो आपकी बातें हैं वो मेरे घट में उतर चुकी है। महाराज वाकई कर्ण बहुत ही बड़ा योद्धा है, कर्ण का सामना मैं नहीं कर सकता महाराज। मेरी आपसे अहंकार। विनती है। यदि अर्जुन अहंकार तने खत्म कर दिया हो, मैंने पहले भी बताया था तेरे को, यदि किसी इंसान को अहंकार आ जाए तो उसका साथ भगवान भी नहीं दिया करते। और गलती मान के उसकी शरण में पहुंच जाए, इतने दीन दयाल हैं वो प्रभु, अपने भक्तों को माफ कर देते हैं। अर्जुन मैं तुझे सच्चाई बताता हूँ इस रणभूमि में क्या होने वाला है। तेने गलती मान ली। महाराज इस हाँ। कर्ण से आप मेरी जान को बता दीजिए बस। कही अपनी बात, मैं बताता हूँ तो सुनिए मेरी बात। अंधेरा अंधेरा आंखों में छा गया, अंधेरा आंखों में छा गया, रोशनी जता दो रे प्रभु, जानते हो हाल जाल माया का रचा दो रे प्रभु, भूलू ना अरे भूलू ना एहसान जान मेरी, करण से बचा दो प्रभु, भूलू ना एहसान जान मेरी, करण से बचा दो प्रभु। हर जीत और हार अर्जुन अपने कर्म की रे होगी, राज बल उठाओ बाण बात क्या शर्म की होगी, लड्डन सिंह लड़े जर रण में जीत तो धर्म की होगी, लड्डन सिंह लड़े जारण में जीत तो धर्म की होगी, होते चित चिन्ता ने चित चिन्ता ने